मैं आपको दिखाने वाला हूँ अपना शेर और बाघ कुछ टाइम ऐसे दिखाऊंगा जैसे अभी तो मैं आपको और कुछ दिखाने ले जा रहा हूँ। तो आप एक भी दिखाऊंगा आपको शेर और बाघ। तो गाइस आपने ये देखा होगा मूवी से बात कर रहे हैं। जी बेटा बोल रहा हूँ